आपने आसमान में उड़ते हुए प्लेन के पीछे से कुछ निकलता हुआ जरूर देखा होगा, जिसे हम सफेद धुआं मान लेते हैं। चलिए जानते हैं, और प्लीज ये हम जो है छोटे यूट्यूबर के चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें प्लीज। दरअसल दोस्तों, एक प्लेन लगभग 30 से 40 हज़ार फीट के ऊंचाई पे उड़ता है, जहाँ पे बाहर का तापमान -40 डिग्री से -70 डिग्री तक रहता है। लेकिन दोस्तों, प्लेन के एग्जॉस्ट से निकलने वाली गैस का तापमान बहुत ज्यादा होता है। इस एग्जॉस्ट का टेम्परेचर लगभग 700 से 780 डिग्री सेल्सियस तक होता है, और इसी एक्सट्रीम टेम्परेचर के डिफरेंस होने के कारण ये बादल बनता है। दरअसल ये होता है कि एग्जॉस्ट से निकलने वाली गर्म हवा जब बाहर ठंडी हवा से मिलती है तो इसमें मौजूद वाटर वेपर तुरंत क्रिस्टल में बदल जाती है। और प्लीज़ गाइस, हम जैसे छोटे यूट्यूबर के चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें प्लीज़।